हेलो गाइस, अच्छे चैनल ब्लस्ट ट्रेंजर का मिक्सचर ओपन करके देखते हैं। जो अनबॉक्सिंग है करते ओपन हैं। कर रहा है, आप लोग देख सकता है। ओपन कीजिए, कवर है ये, ओपन करो। ये है 6 चैनल वाला मिक्सचर, इको मिक्सचर SM6 स्ट्रेंजर। ये है पावर का ऑन ऑफ बटन, ये सब वॉल्यूम है। अभी बहुत चल रहा है मार्केट में ये। उसका थोड़ा रेट भी दिखा रहा हूँ आपको। थोड़ा पलटी करो उसको, कवर को। इसका रेट कहाँ पे है देख रहा हूँ मैं। उल्टा है क्या? अभी देखता हूँ। रेट है ये, देखिए आप लोग भी। ये है रेट 2950 MRP RS। 1.5 kg का है वेट। बस छोटा वाला मिक्सर है। उसका साथ है 2 केबल। उसको चलाने के लिए, ऑपरेटिंग करने के लिए 2 केबल भी चाहिए। केबल थोड़ा ओपन करो। अभी उसका टेस्टिंग करने वाला हूँ, कैसा चल रहा है ये देखेंगे उसका टेस्टिंग। ये है केबल। केबल हो गया हमारा। जैक पिन, ये जो मोबाइल है उसका टेस्टिंग आज कर रहा है हम लोग। कैसा बजता है चेकिंग करेंगे आप। अभी हम उसको चेक करने वाला है। थोड़ा लगाओ। बोर्ड में मेन स्विच में लगा दिया। स्विच ऑन करो भैया। ओके, हमारा भैया ऑन कर लिया। उसमें भी थोड़ा ऑन करो। ये अभी लाइट ब्लिंक किया, लाइट आ रहा है, सब देख सकता है आप लोग। बहुत ही खूब सुंदर है। अभी ऑन ऑफ है, देखो ऑफ हो गया। अभी फिर से चालू कर रहा हूँ। ऑन हो गया। अभी उसको एम्पलीफायर का साथ जोड़ के देखेंगे कैसा चल रहा है, कैसा बजेगा। टेस्टिंग करने वाला हूँ अभी। ये मैं रख दिया मिक्सचर को। दोस्तों मैं कनेक्शन